Gurudev Sri Sri Ravi Shankar has taken spirituality to the farthest corners of the world. His meditation and breathing techniques have deeply touched and transformed the lives of over 450 million people in 156 countries by helping them find freedom from stress and negativity. He inspires the highest human values of love, compassion, and togetherness by uniting people from all cultures in a spirit of service and belongingness. He has shown us again and again that the whole world is indeed one family. Varda Khan Nadiadwala made her debut as a producer with the blockbuster movie Houseful 4. She believes in the power of yoga as the basis of a healthy lifestyle and is also a strong proponent of self-defense training for women. She not only practices it, but also inspires women to do so through her online series of self-defense videos. Presenting Varda Khan Nadiadwala in a heart-to-heart with Gurudev Sri Sri Ravi Shankar. Hello. Hey, yes, Varda, how are you? I am very good, Guruji. Just a bundle of nerves because I am going to be talking to you. आपको तो पता भी नहीं होगा मेरी तो कॉन्वर्सेशन आपसे दो दिन से चालू है इन माय माइंड. अच्छा. आई वाज सो एक्साइटेड. मैं तो रात भर सोई भी नहीं हूं गुरुजी. यू नो बिकॉज़ मुझे इसलिए एक्साइटमेंट हो रही थी गुरुजी आपसे मिलने के लिए बिकॉज़ यू रियली यू सी समवन हु इज ग्लोबली लव्ड एंड रिस्पेक्टेड बाय एवरीवन. And हमारे देश में तो yes, but globally आपको बुलाया जाता है to mediate, to मसलों का हल करने के लिए, peace talks करने के लिए Western countries, Middle Eastern countries आपको बुलाती है for peace conferences. आपको ambassador of peace कहा जाता है. आपको Abu Dhabi के prince ने master of love का. आप 800 schools चलाते हो. 80,000 बच्चे आपके अंडर पढ़ रहे हैं जिनको आप इंडिपेंडेंट थिंकर्स बना रहे हैं. फ्री मील हो रहा है. गुरु जी ये इतनी लंबी लिस्ट है आपकी गुड डीड्स की. ओह माय गॉड. इसलिए मैं बहुत ज्यादा एक्साइटेड. सब अपने आप होता है. सब लोगों में इतना प्यार है ना. आप थोड़ा प्यार देते हो तो आपको 10 गुना ज्यादा मिलता है. यही होता दुनिया में. गुरु जी इतना प्यार आपके दिल में कैसे है और सभी के लिए यूनिवर्सली सो मच लव. आई नेवर फेल्ट आई एम ए फॉरिनर टू इन एनी लैंड और टू एनी प्लेस. सो आई ऑलवेज फील वन विद देम, वन विद द प्लेस. एवरीवन आई मीट आई फील आई नो देम एंड दे आर पार्ट ऑफ मी. सो मुझे कभी भी परायापन लगता ही नहीं है. आई नेवर फेल्ट दैट समवन इज other or different from me. Perhaps it resonates in other people's mind and heart also. They also feel that way. Guruji, main hamesha se main ek optimistic person hu. I love to believe I'm an optimistic happy girl. But and I always make these funny videos for my social media. Mujhe bahut maza aata hai hansne, hansane aur khud pe hanswane bhi. But Guruji, abhi jo halaat chal rahe hain to main to continue kar rahi thi. बट इस हालात में भी ऐसे वीडियोस बनाने क्या मैं थोड़ी हटेली हूँ कि am I being wrong? या अभी ज़्यादा ज़रूर नहीं नहीं वरदा अभी ये ज़्यादा ज़रूरत है. इन्हीं दिनों में इसके और आवश्यकता है क्योंकि घर में लोग बैठे बैठे दुखी हो रहे हैं या हमेशा कोरोना कोरोना लेकर के अपना दिमाग को करोच रहे हैं. इस वक्त अच्छा है कुछ फनी वीडियोज आए तो उनको कुछ गुदगुदी होए वो हंसने लगे. बहुत अच्छा काम करो, ऐसे करो. अभी ज़रूरत है जीवन में हर मौके पर हंसो और हंसाओ. यही मैं कहता हूँ. मत फंसो मत फंसाओ, हंसो और हंसाओ. ओह गॉड, दैट्स सच अ ब्यूटीफुल लाइफ. हंसो और हंसाओ, मत फंसो और मत फंसाओ. दैट्स ब्यूटीफुल गुरुजी. तो हमने इतनी उन्नति की, हम चांद पे पहुंच गए, हम मार्स पे पहुंच गए, हमारी रॉकेट जाती, हमारे सैटेलाइट जाते, ये
सा वायरस गुरु जी, जो हाथ धो के साबुन से 20 सेकंड में धुल सकता है, उसने हमको घुटनों पे कैसे ला दिया? दिस इज द मिस्ट्री ऑफ नेचर. ऐसा ही है प्रकृति में. या दैट ए वायरस कैन हम्बल यू. ओ या गुरु जी, फूड तो हमको फिजिकली इम्पैक्ट करता ही है. Does food really affect us mentally, spiritually also? Yeah, definitely. Food has a big impact on our behavior, our thinking. You know, India mein it's a very common thing. Jab koi ajeeb sa vyavhar karta, behave karta hai, to bolte hai, kya khaya tumne aaj? Wo hai, food ka impact to hai apne man par. Isliye balanced diet lena chahiye. आओ अपने बॉडी को सुनना चाहिए, हमारी बॉडी को कौन सी फूड सूट करता है वही खाना चाहिए. मैंने सुना है कि आप बचपन में बहुत नट खट्टे, तो आपकी और मेरा बचपन खत्म नहीं हुआ अभी. गुरु जी, आई लव यू. आई आल्सो ऑलवेज से दैट 18 टिल आई डाई. तो आपको किसी ने कहा था कि आप बड़ियों के इतने महान व्यक्ति बनोगे, इतनी पूरी दुनिया के दिलों पे राज करोगे, लाइक दिस थिंग. और आपने क्या इल्म किया कि आप जिधर आज हैं आप वहां हो? ना, मैं तो वही हूँ जहाँ मैं पहले था. मैं एक इंच भी इधर उधर नहीं गया हूँ. बाकी जो हो रहा है वो सब जैसे आप देखो ना, आप एक मूवी प्रोड्यूस करते हो, मूवी प्रोडक्शन हो जाता है, सब देख जाते लोग देख लेते हैं, फिर वो समाप्त हो जाता है, फिर नया शुरू करते हो ना. मगर तुम तो जैसे हो, जहाँ हो वहीं वो रहते हो ना. या आई एम ट्राइंग टू गेट व्हाट यू आर सेइंग. या गुरुजी, मुझसे भी जब कई बार लोग पूछते हैं आपकी एज क्या है, मुझे से लगता है कि उससे क्या फर्क पड़ता है. इट इज व्हाट आई एम. प्लीज टेल मी लिटिल अबाउट योर जर्नी गुरुजी, बिकॉज़ एक्सपीरियंस इज ऑलवेज फ्री फ्रॉम अदर्स लाइफ. जब हम छोटे थे, हम बड़े सब बड़े लोगों के साथ थे. अब हम जैसे बड़े हो रहे हैं, हम सब यंगस्टर्स के साथ हैं. आई यूज टू स्पेंड माई टाइम विथ ऑल एल्डरली पीपल व्हेन आई वॉज यंग. नाउ दैट आई एम स्पेंडिंग टाइम विथ लॉट ऑफ यंगस्टर्स, आई वुड रिकमेंड एवरी एज्ड पर्सन टू स्पेंड टाइम नॉट जस्ट विथ ओन देयर ओन एज ग्रुप, बट स्पेंड टाइम विथ यंग पीपल. When you spend time with young people, as you get older, your spirit will also become very lively, and you know, you don't sit and think, oh, I am so aged now. Ye bhav aata hi nahi hai. You become one with your company, right? Guruji, ek cheez mujhe hamesha lagti hai, jaise ek insaan ki need, zarurat, dusre insaan ka greed hai, aur kisi ka greed एक अगले की नीड होती है. गुरुजी, हाउ डू वी डिफरेंशिएट बिटवीन नीड एंड ग्रीड? गुरुजी, नहीं, हर एक व्यक्ति का अपना ही नीड सोचना चाहिए. अपना क्या नीड है ये देखें, और नीड से ज्यादा होता हो तो ग्रीड है. अब दूसरा कोई व्यक्ति सोचे इनका ग्रीड, वो नहीं बनेगी बात. अपना नीड और अपना ही ग्रीड भी अपना ही होता है. देखिए, हम शहर में रहने वाले, हमारा नीड होता है गाड़ी रखना, बट दैट पीपल इन द विलेज कैन नॉट थिंक दैट इनका ग्रीड है ये गाड़ी रखे हैं. वो उनका भूल है. हर जगह की अपनी अपनी ज़रूरत है. अब मुंबई में रहते तो एयर कंडीशन इज़ ए नीड, बेसिक नीड हो गया. मगर पुणे में आओ या कोई ऐसी गाँव में जहाँ एसी की ज़रूरत नहीं है, तो उनके लिए वो नीड नहीं है. तो हर एरिया में किसी किसी को और हर अपना लाइफस्टाइल के हिसाब से नीड होता है. नीड से ग्रीड कैसे होता? ग्रीड माने हमें और चाहिए और चाहिए. दिमाग कहता है कि मुझे लेटेस्ट मॉडल चाहिए, एक गाड़ी इस साल, अच्छा अगले का गाड़ी ले लेंगे, ये कर लेंगे, रोल्स राय चाहिए. वो ग्रीड हो जाता. एक रोल्स राय हो तो नहीं काफ़ी, अरे दो लोग ले लेंगे. दूसरों के साथ कंपेयर करके हम कुछ खरीदते हैं, वो ग्रीड होता है. यू लिसन टू योर हार्ट एंड दैट इज़ योर नीड, बट यू लुक टू योर नाइबर और यू लुक टू समबडी एल्स एंड देन यू वांट टू कम्पीट विद देम, दैट इज़ ग्रीड.
दैट इज ग्रेट, दैट इज सो ब्यूटिफुली एंड सिंपलीफाई कर दिया आपने मेरे लिए गुरु जी. तो मेरे भी दो बेटे हैं, मेरे पहले बेटे ने मुझे मम्मी बनाए और मुझे मेरे दूसरे बेटे ने मुझे रेफरी बना दिए गुरु जी. रोज मैं इनके लफड़े सलटाती रहती हूँ. एक बोलता है मम्मा आपने उसकी साइड लिया, मम्मा आप हमेशा उसकी साइड लेते हो, आई एम ऑलवेज राइट. तो गुरु जी एज अ मदर मैं इनके लफड़ों में कैसे क्या क्या करूं, बिकॉज समटाइम्स आई बिकम इनसेन, मैं अपने बाल लोचने लग जाती हूँ गुरु जी, बिकॉज मैं अगर तुम सही हो तुम गलत हो, तुम ऐसे मत करो तुम ऐसे मत करो, एक दिल दुखा के बैठ जाएगा, दूसरे को लगता है कि मम्मा हमेशा पार्शियल रहती है, बट आई एम ट्राइंग टू बी न्यूट्रल. नहीं देखो वारदा, मम्मी कभी पार्शियल होती नहीं है, मदर विल नेवर बिकम पार्शियल, मदर्स लव फॉर बोथ चिल्ड्रन इज ऑलवेज इक्वल. इट इज द परसेप्शन, समटाइम्स चिल्ड्रन परसीव डिफरेंटली बट दे विल अंडरस्टैंड दैट ऑल्सो. मेन थिंग इज वी शुड नॉट विश दैट चिल्ड्रन वॉन्ट फाइट एट ऑल. एज किड्स दे शुड फाइट, they'll fight, they'll get along, they love each other, it is just part of life and that makes life even more colorful, you know. So kids fight and as elders we should not interfere too much into them, we should not give them too much suggestions, don't do this, don't do this, don't do that. We should simply divert their attention, instead of giving them a negative suggestion give them a positive suggestion. फॉर एग्जाम्पल हम कहते हैं कोई बच्चा बॉल फेंकता है वो जाके किसी कांच पे गिरने की संभावना है, तब हम ये कहते हैं मत फेंको के जगह सुनो उस तरफ फेंको या उसको ले जाके वहाँ रखो. ये पॉजिटिव सजेशन हुआ इंस्टेड ऑफ टेलिंग कहीं तुम कांच तोड़ दोगे वहाँ मत फेंको. इस तरह का हम नेगेटिव सजेशन कम करें देना. It is impossible not to give negative suggestion, but if we can reduce them, usko jitna kam kar sake hum conscious ho jate, then we will be able to give them a positive direction to life. ये तो होता ही है, बच्चे लड़ते ही हैं सब अपने आपस में, फिर एक भी हो जाते हैं साथ में भी रहते हैं. So yeah, actually मैं दुश्मन बन जाती हूँ गुरुजी. नहीं वो सब इट्स जस्ट पार्ट ऑफ द प्ले, सो यू डोंट टेक इट टू सीरियसली. एंड गुरुजी माय लिटिल यंगर वन, माय ओल्डर वन इज वेरी सुलझा हुआ, ही इज अ वेरी मैच्योर पर्सन, बचपन से ही काफी मैच्योरिटी थी. पर जो मेरे छोटा वाला है वो थोड़ा अल्फा मेल चाइल्ड है. मैं उसको बदलने की कोशिश करूं या मैं उसको किस तरह से, क्योंकि उसकी कई सारी बातें मुझे बहुत अच्छी लगती है, वो मुझे जीनियस भी लगता है, लेकिन बट वर्ल्ड डजंट अंडरस्टैंड हिम सो इजीली बिकॉज़ ही इज ऑल हाइपर एंड एकदम बहुत तेजी से उसका दिमाग चलता है. हाउ डू आई हैंडल दैट गुरुजी? हाउ ओल्ड इज ही? ही इज 12 इयर्स ओल्ड. अ टीनेज इज अ वेरी टफ एज फॉर किड्स बिकॉज़ दे आर अंडरगोइंग अ लॉट ऑफ हार्मोनल चेंजेस. तो उन बच्चों को उस वक्त खूब उनको टैलेंट्स में लगा देना चाहिए, म्यूजिक लेसन्स लो, यू नो गो एंड डू स्विमिंग. अभी तो क्लॉकआउट में स्विमिंग वगैरह नहीं जा सकते, जिम में लगाए, स्पोर्ट्स में लगाए, इंक्रेज देम टू लर्न एज मच एज पॉसिबल वेदर लैंग्वेजेस और इंस्ट्रूमेंट्स म्यूजिक. दिस एज द रेस्टलेसनेस विल बी मोर एंड दैट टू व्हेन दे आर टू सिट एंड जस्ट वॉच टेलीविजन लॉन्ग पीरियड्स, ये बढ़ जाता है उनमें. इनको ये वीडियो गेम से बचाना चाहिए बच्चों को. डोंट मेक वो दिन भर खेलता रहता है एंड दिन भर इज ऑन वीडियो गेम. लॉली गुरु, या वी हैव टू डाइवर्ट देयर अटेंशन फ्रॉम वीडियो गेम्स बिकॉज इट इज कॉजिंग अ लॉट ऑफ यू नो कॉज अ लॉट ऑफ रेडिएशन एंड लोड ऑन अवर सेंट्रल नर्वस सिस्टम. So we must make sure that children have limited time in video games, not too much. You cannot take them out of gadgets, but thodi thodi der khele, magar baki time wo log jo hai na physically kuch kare. That would really, you know, put them on guitar lesson, tabla lesson, is tarah ka kuch, piano seekhe, harmonium seekhe. When they engage themselves in
सम सॉर्ट ऑफ एक्टिविटी, यू नो, फिजिकल एक्टिविटी, योगा करें, जिमनास्टिक में जाएं या जिमनास्टिक्स करें, इस तरह से कई चीजें बच्चों को लगा सकते हैं। ये मेरे बड़ा वाला करता है गुरुजी, वो गिटार बजाता है, पियानो बजाता है। इनफैक्ट वो मुझे मेडिटेशन, मैं मुझसे पहले मेरे बड़े बेटे सुभान आपको पहचानते थे, एंड उस वो आपके काफी चीजें देख के वो मुझे आजकल मेडिटेट भी करा रहे हैं कि मम्मा ये मैं आपको बैठता हूँ, मम्मा यू नीड टू काम योर नर्व्स। तो वो सबसे ज्यादा खुश थे कि मम्मा आप श्री श्री जी से मिलने वाले हो, प्लीज टेल हिम दैट आई लव हिम अ लॉट एंड आई ब्लेस हिम फॉर बीइंग द प्योर सोल दैट ही इज। गुरुजी एक और चीज ना, लॉकडाउन में आजकल ये हो रही है, हस्बैंड एंड वाइफ की मैंने स्टैटिस्टिक्स देखे बहुत झगड़े हो रहे हैं एंड पीपल आर ब्रेकिंग अप। गुरुजी मतलब क्या, एक दो घंटे जब मिलते थे तब प्यार बहुत था और जब 24 घंटे साथ में तो इतने लफड़े हो रहे हैं। आई डोंट अंडरस्टैंड दिस गुरुजी, साथ में रहेंगे तो प्यार तो बढ़ता है ना गुरुजी? इसमें तो मुझे कोई एक्सपीरियंस नहीं है, सो आई कैन नॉट कमेंट ऑन, बट जरूर ये है कि तनाव बढ़ जाता है घर में, फियर, एंग्जाइटी, अनसर्टेनिटी सब होने के वजह से, यू नो, बिकॉज ऑफ द स्ट्रेस, एंड इट ऑलवेज गोज टू द क्लोजेस्ट वन, द नियरेस्ट एंड डियरेस्ट वन के ऊपर ही बरस पड़ते हैं। तो इस हिसाब से ये सब हो रहा है, मगर मैं अभी इनको कहूँगा कि मेडिटेशन करिए। इसीलिए हमने ऑनलाइन हैप्पीनेस वर्कशॉप कराया, ब्रेथ एंड मेडिटेशन वर्कशॉप। लैक्स ऑफ पीपल आर फीलिंग बिग रिलीफ बिकॉज ऑफ दिस। देखो, लोगों में तरह तरह की प्रेजुडिस है। जब हम छोटे थे तब भी हमको ये प्रेजुडिस सामना करना पड़ता था। ये प्रेजुडिस दिमाग से निकल जाए व्यक्ति और खिल जाएगा, खुल जाएगा, फिर एकदम लाइफ में एक मस्ती छा जाती है, प्यार होता है सबके प्रति, क्रिएटिविटी बढ़ती है, सबके साथ एक फ्रेंडली रिलेशनशिप बनती है। नहीं तो मन में मैं अलग हूँ, वो अलग है, ये एक तरह की प्रेजुडिस है। जेंडर प्रेजुडिस है दुनिया में, रिलीजियस प्रेजुडिस है, रेशियल प्रेजुडिस है, एज का भी प्रेजुडिस है। छोटे बच्चे को बड़ों के साथ थोड़ी देर बैठने में तिलमिला जाते हैं, दे डोंट फील कंफर्टेबल, दे वॉन्ट टू गो इन देयर ओन ग्रुप। इस तरह से कई तरह की प्रेजुडिस हो जाता है, क्लास का, कास्ट का। और ये मेडिटेशन क्या करता है, हमें इस सारे प्रेजुडिस से बाहर निकाल देता है। तब वी रिलेट टू एवरीबॉडी राइट फ्रॉम द प्योरनेस, फ्रॉम योर हार्ट, यू एक्सेप्ट एवरीबॉडी, एवरीवन इज पार्ट ऑफ यू देन। सो हमें वी नीड टू लुक एट दिस इन द वर्ल्ड, हाउ वी कैन क्रिएट ए प्रेजुडिस फ्री एटमॉस्फियर। हम यही कर रहे हैं। मेरी दिल से दुआ है आपके लिए गुरु जी कि आप बहुत हमेशा हेल्थी रहे, हैप्पी रहे, और आप अपने मिशन में हमेशा सक्सेसफुल टू ब्रिंग पीस एंड ट्रैंक्विलिटी टू द वर्ल्ड। बहुत अच्छा वारदा, वंडरफुल। यू ऑल्सो कीप वेल एंड कंटिन्यू डूइंग योर वंडरफुल वर्क। थैंक यू, प्रोड्यूस करते रहो। नमस्कार, थैंक यू फॉर टॉकिंग।